हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको खांसी भगाने के लिए एक घरेलू नुस्खा बताती हूँ। तो हम सभी के घर में मुनक्का तो इजीली मिल जाता है। तो जिस तरीके से मैं ये मुनक्के को बर्नर पे सेट कर रही हूँ, इसी तरीके से आपको सेट करना है, क्योंकि अगर आप चिमटे में लेकर के इसको रोस्ट करेंगे तो वो अच्छे से नहीं भुनेगा। तो आप अब ये गैस मैंने जैसे ऑन कर दिया, आप इसी तरीके से गैस को ऑन कर दीजिए और धीरे धीरे इसे धीमी आंच पे सुलगने दीजिए। जब इसकी बाहर की लेयर ब्लैक हो जाएगी तब वो अच्छे से मीन्स भून चुके हैं। उसके बाद में उसको नॉर्मल करके दिन में 3 बार खाइए, आपकी खांसी छूमंतर हो जाएगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। लव यू ऑल।